वीडियो अभी एचडी में रिकॉर्ड हो रही है और वॉइस भी इसके इंटरनल माइक्रोफोन से रिकॉर्ड हो रहा है। और मैं आपको दिखाता हूँ, ये जैसे अभी ये 720p में एचडी में रिकॉर्ड हो रही है। और आप ये देखो, जैसे मैं जूम कर रहा हूँ, ये देखो कितना ज़्यादा पिक्सल से फट रहे हैं। और ये चीज़ सेम 4K पे नहीं हो रही है। और ये फुल एचडी में भी सेम यही प्रॉब्लम आ रही है, फुल एचडी में भी सेम प्रॉब्लम आ रही है। और 720p में भी ये सेम प्रॉब्लम आ रही है। 4K में कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है। मैं दिखाता हूँ, 1 मिनट। ये हो गया आपका HD 720p। और आप ये देखो, अभी मैंने अपनी सेटिंग चेंज करी है, अपनी सेटिंग फुल HD पे करी है। तो अब देखो, मैं जूम करके दिखाता हूँ। आप ये देखो, सेम यही प्रॉब्लम आ रही है। ये 1.5 पे, 2.4, 2.5 और मैं यहाँ पे करता हूँ ये 5, 5.6। ये लास्ट 10 तक जाता है। 10 तक तो कुछ पता ही नहीं लग रहा है इसमें। ये देखो, आप ये जूम की क्वालिटी देखो, बिल्कुल फट रही है, बिल्कुल बकवास। और अब मैंने क्वालिटी 4K पे स्विच करी है। तो अब देख सकते हो, ये देखो, अब पिक्सल्स पहले से बहुत ही कम फट रहे हैं। मतलब अब तो वही कैमरा क्वालिटी पे डिपेंड करता है। ये HD में प्रॉब्लम आ रही है कैमरे के साथ। HD और फुल HD में वीडियो रिकॉर्डिंग के टाइम प्रॉब्लम आ रही है जूम के टाइम ये पिक्सल को फाड़ रहा है बहुत ज़्यादा। अब ठीक है, 4K में ठीक है ये। तो मैं होप करता हूँ ये आने वाले अपडेट्स में फिक्स हो जाए।